हमारे फक्कर सिंह जी आज चाइनीज़ फूड बना रहे हैं। ये देखिए, बिल्कुल चाइनीज़ जैसे लग रहा है ना। अब चलिए, फूड तो बन गया, अब सोते हैं। देखिए, पंखा चला के सो गए हैं। इनकी चप्पल भी देखिए, नीचे बेड के नीचे है। हमारे फक्कर सिंह जी सो तो गए। देखिए बटन, ये तो कभी नहीं टूटेगी। उनकी बटन खुल गई थी, इन्होंने ऐसी बटन लगा ली कि कभी टूटेगी ही नहीं। दिन जैसे कस भी ले रहे हैं, ये देखिए, कभी टूटेगी भी नहीं ना। अब देखिए, इनकी सब्जी लगाई थी इन्होंने तो टूट गई। तभी इसको देखिए, इसको भी जोड़ के रख देंगे। ये देखिए, फिर से जोड़े दे रहे हैं। टेप भी लिए हैं, टेप भी लगा देंगे। वाह फक्कर सिंह।